एक गांव में तोता और चोर की दोस्ती थी। तोता पेड़ पर रहता, चोर रात में चोरी करता। एक दिन चोर ने तोते से कहा, तू मेरी मदद कर, मैं अमीर बनूंगा। तोता बोला, चोरी गलत है, मेहनत कर। चोर नहीं माना और रात को एक घर में चोरी करने गया। तोते ने जोर जोर से चिल्लाकर गांव वालों को जगा दिया। चोर पकड़ा गया। बाद में चोर ने तोते से माफी मांगी और मेहनत से जीने का वादा किया। तोता मुस्कुराया, सच्चाई ही सही रास्ता है।